अभी 60 रुपये करे। अल्हम्दुलिल्लाह अच्छा खाना रहता, पेट भर के खा लेते। अब इतना सस्ता कहीं भी नहीं रहता। शेरवा भी चिकन का बेहतरीन बनाते, फरमा रहता वो। घर वाले बनाते हैं ना, उनके घर वाले मिलके घर के ऐसा लगता सुंदर। आरटीसी में काम करता हूँ, एडीसी हूँ। तो ऑफिस में रहा, जब जॉब पे आके पार्सल लेके जाता हूँ इंटर से, तो हमारे पास भी ऑफिस वाले को शौक से खा लेते हैं वो। तो अच्छा रहता, गरम गरम रहता। क्या है, कम पैसे भी है, पेट भर के खा लेते इंसान। और अब बनाने वाले भी, देने वाले अच्छे हैं। बस 2 घंटे में ख़त्म हो जाता इनका लंच रहता समझिए। 60 रुपये में बगारा राइस, चिकन कोरमा, अचार देते। मले मले नहीं बोला उन्हें कुछ करा बट पर ये तो सबको बोले मले 3 समोसे दे ले चिकन बगारा 60 रुपये में मिल रहे इधर, अच्छा मिल रहा है। मोहम्मद कासिम है। तो बगारा खाना चिकन कुरमा 60 रुपये में, और 12:30 से लेके 4 बजे की टाइमिंग है मेरा खाना रहने का। और गरम गरम रहता, हमेशा ठंडा कोई चीज़ नहीं रहता। 8 बजे से कल का नहीं, कल के बजे परसों नहीं, ऐसी नहीं है, पूरा फ्रेश है। कल भी कौन भी गिराक आए तो खुश हो तो फिर आना मेरे को। ये अजामाबाद BST है और BS का लिमिटेड बैक साइड है, सदानंद के सामने है। ये पूरा ये आएगा, ये एरिया है। देखो ये बगारा खाना है, ये बगारा खाना है, ये चिकन कुरमा है। जब बगारा चिकन खाता है इधर, अच्छा टेस्ट है। चिकन वगैरह अच्छा है, मस्त है एकदम। बहुत पब्लिक है खाना खाए। 60 रुपये, और हर रोज़ आता मैं खाना खाए। ले लो भाई। नको घर में नको खाओ बोले वो 8-10 दिन की दवा है ना तो होने वाला। चलो मजा आ